ये लड़की स्टडी कर रही होती है, लेकिन तभी उसको छींक आती है, लेकिन वो छींक नहीं पाती। तो तभी वो इरिटेट हो जाती है और जाकर अलमारी से एक पर निकालती है और अपनी नाक पर रगड़ना शुरू कर देती है कि शायद वो छींक पाए, लेकिन वो छींक नहीं पाती फिर भी। और अब वो लड़की और भी ज्यादा परेशान हो चुकी थी। तो तभी जाकर वो आटा लेती है और आटे को अपने सामने उछालती है ताकि शायद वो स्नीज कर पाए, लेकिन वो फिर भी स्नीज नहीं कर पाती। और उसको और कुछ नहीं सोचता तो ब्लैक पेपर लेती है और उसको अपनी नाक में खींच लेती है, जैसे कि कोई कोकेन को खींचता है अपनी नाक में। लेकिन फिर भी वो लड़की स्नीज नहीं कर पा रही होती। तो तभी उसको एक आइडिया आता है, तो अपने एक बॉयफ्रेंड का लव लेटर लेती है जिस पर के एक पौधा होता है जो कि सूख चुका होता है, और जब उसको फूंक मारती है तो उसे काफ़ी ज़्यादा बारीक बारीक चीज़ें उड़ना शुरू हो जाती हैं, जिनमें से एक उसकी नाक में चला जाता है। और जब वो लड़की स्नीज करती है तो उसका पूरा दिमाग ही बाहर निकल आता है, जिसकी वजह से उस लड़की की वहीं पर मौत हो जाती है।